नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आस्था काइंड एक्सपेक्टोरेंट। तो दोस्तों यार एकदम बिल्कुल शुगर फ्री 100% शुगर फ्री सिरप है। 100 ml की सिरप है और लाइफ मैनकाइंड इसे बनाती है और इसकी प्राइस 84.70 ₹84.70 है। तो यार दोस्तों बिल्कुल शुगर फ्री है। और कफ सिरप इसका उपयोग बलगम खांसी के लिए किया जाता है या नाक, श्वसन नली और फेफड़ा में बलगम को पतला करती है। ठीक है, और जिसमें बलगम को बाहर निकालना आसान हो जाता है। और या नाक बहने और ज़्यादा छींक आने या इन्फेक्शन, खुजली या फिर आँख से पानी कि बलगम सिरप बहुत ही ज़बरदस्त है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं इसे बहुत अच्छी पैकिंग है और बहुत ही अच्छा काम है। तो दोस्तों खांसी अगर आ रही है तो गर्म पानी आप इस्तेमाल करिए और इसको एडल्ट में 10 ml और बच्चों में 5 ml। छोटे बच्चे हैं तो एकदम बॉर्न बेबी तो उनको 2.5 ml आप लाइए। बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है, ₹84 की और लगभग इसकी एक्सपायरी 2 साल के करीब इसकी एक्सपायरी है। ठीक है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए, ऑल पर सेलेक्ट करिए ताकि हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपके सर प्रथम पहुंच सके। फिर नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।